सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। और एक आज हम लोग नाइट का सिटी ऐसी ब्लॉग करने वाले हैं जैसे मैं बोलूँगा तो कुछ नहीं, बस आप लोग को इंजन साउंड के ऊपर रहेगा वीडियो और प्योर साउंड आने वाला है इस पर। और बस गाड़ी में खींचने वाला हूँ खाली रास्तों पे। खाली रास्ते तो अभी नहीं मिलने वाले मेरे ख्याल से, जो भी जितने मिलेंगे उस पर खींच लूँगा। और बस ऐसी एक नॉर्मल सा राइड रहने वाला है। वैसे तो नॉर्मल मैं चाय पीने जा रहा हूँ, तो सोचा मैं ब्लॉग भी बना लूँ और भी थोड़ा सा खाली मिलेगा तो इस चीज़ का भी मज़ा आ जाएगा हम लोग को वीडियो बनाने में। और नाइट ब्लॉग पहले मैं एनएस पे करता था तो काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ पे आप लोगों का रिस्पांस अच्छा आता था। इसका मैं सोचा इस पर भी एक ट्राई करूँ। और ज़्यादा तक मैं आगे नहीं बोलूँगा कुछ, बस आप गाड़ी का साउंड एंजॉय कीजिए।
फैसिलिटी नहीं है इधर।